और ये अपना इंजन हाफ फिट हो चुका है, हमने बाइक पे चढ़ा दिया इस इंजन को। ये आज दूसरा दिन है, नहीं तीसरा दिन है। क्यों, कल हम लोग इसका सामान लेने गए थे, तो आज तीसरा दिन है। तो आज इसको असेंबल कर दिया आधा, और हाफ इंजन अभी क्लच प्लेट वगैरह ये सब लगना बाकी है। तो अभी इसको भी लगाते हैं। पहले हम इसे पेट्रोल से वॉश कर लेंगे, ताकि जो भी धूल के कण, रेत के कण हो वो साफ़ हो जाएं। तो ऐसे लोगों ने जो है पेट्रोल और महंगा कर दिया है। देख रहे होंगे, इतना महंगा तेल होने के बाद भी अभी इंजन को पेट्रोल से धो रहे हैं। पानी से धोना यार। तो ये साफ़ कर रहे हैं पेट्रोल से। अभी ब्रश मारा जा रहा है उसमें, ताकि जो भी कण रहे होंगे वो इधर उधर चिपके हुए वो सब निकल जाए। ये क्या है? ये फिल्टर है इसका। कौन कौन से फिल्टर लगे हुए हैं यार इसमें? ये कौन, ये इंजन को बचाता है। जैसे कोई नट बोल्ट टूट गया तो उसमें आगे फंस जाएगा और इंजन की सेफ्टी बनी रहती है इससे। तो ये यहाँ का क्यों लगा रखा है? मोबिल नीचे से तो खींचता है, ये पंप खींचता नहीं है, ये ऑयल पंप, ये ऑयल पंप। ये बिल्कुल छन के मोबिल जाता है इसमें। तो नीचे से क्या करना है? मोबिल का डब्बा तो ये बिल्कुल शहद की तरह होता है। क्या है ये? ऑयल? ये है ऑयल। कौन सा ऑयल? हाँ? तो स्टार्टिंग में आया था ना, हम लोग पिक्चर वगैरह डाउनलोड कर रहे हैं। तो 30 से एक एक 2 MB की स्पीड आती है वाईफाई से। ट्रांसपोर्टर भी लगाया था सारे। बाद में लोकल्स के महंगे लैपटॉप लेके वहाँ बैठने लगे थे। फिर 1 GB, फिर टेक्निकल और गिराया कुछ, फिर मोबाइल नंबर डालो और 1 GB 1 GB से ज़्यादा डाउनलोड किया।
एक नज़र देख लेते हैं किस तरह का रहता है इंजन। तो ये कुछ इस तरह का रहेगा, थोड़ा करीब से दिखा दे रहा हूँ। और ये क्या है? ये क्लच हाउसिंग, क्लच हाउसिंग। इसे क्लच कटोरा भी कहते हैं कई लोग। क्लच कटोरा। यार पेट्रोल तो ऐसे गिरा रहा है ये बंदा, बर्बाद कर देगा मालिक को तो यार आप। मालिक आवाज़ हो जाएगा, बर्बाद नहीं होगा। उसे काम चाहिए, बता पैसा कितना ही लगेगा। फास्ट वाला ना हो, हाँ फास्ट वाला बनाओ। तो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं वीडियो को।